यहाँ पे तो मेट्रो ट्रेन चल रहा है बच्चों, बीच में झूला भी है। वेरी नाइस। ओ नो, बेबी यहाँ पे क्या कर रही है पटरी पे? बेबी यहाँ पे नहीं रहते हैं, पटरी पे क्यों हो? चलो अपने मम्मी के पास जाओ यहाँ पे। ठीक है, ओके, पटरी पे मत रहना। ओके चलो। ओ नो, ट्रेन आ गया। वेरी नाइस। हल्क क्या कर रहा है यहाँ पे? हल्क यहाँ पे क्या कर रहे हो? ट्रेन तो एक्सीडेंट कर देगा आपको। यहाँ पे आओ, यहाँ पे। बहुत बढ़िया, यहाँ पे रहो, बहुत बढ़िया। आप खड़ा क्यों नहीं हो रहे हो? बहुत बढ़िया। चलो हम अपना हेलीकॉप्टर लेकर चलते हैं। बूम बूम। ओ नो, यहाँ पे क्या है? यहाँ पे तो बतख है, पटरी पे बतख। यहाँ पे नहीं रहते, पटरी पे। ट्रेन आ जाएगी, पटरी पे नहीं रहते हैं। चलो चलो, यहाँ ट्रक पे आ जाओ, ये वाले ट्रक पे। चलो, ये आ गई ट्रेन। देखो, अभी रहते तो आपका एक्सीडेंट हो जाता। ओके, बहुत बढ़िया। चलो, वेरी नाइस। हल्का तो यहाँ पे है, ट्रेन के पास मस्त खड़े होकर देख रहा है। ओके चलो, हम हेलीकॉप्टर को लेकर चलते हैं। बूम, बहुत बढ़िया। चलो इसको यहाँ पे खड़ा कर देते हैं हम बच्चों। ओके बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। चलो अब इसको लेकर चलते हैं हम पानी की ओर। वाह, बहुत बढ़िया। वाह, यहाँ पे तो बतख भी है पानी पे। ओके, वाह, यहाँ पे शेर अंकल भी है, भूत अंकल भी है। ओके, एलिफेंट के लिए डोरीमोन को बजाओ। शेर अंकल डोरीमोन को बजाओ आप। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ओके चलो, और हम दूसरा लेकर आते हैं। ओके, यहाँ पे तो जल परी बेबी है, बेबी को लेकर नहीं जाएंगे क्योंकि आगे उधर शेर अंकल है और भूत अंकल है। आगे बेबी आप यहाँ पे आओ, अपने घर के पास इधर रहो। ठीक है, पानी पे मत जाना क्योंकि उधर भूत अंकल लोग हैं। चलो हम इसको भी लेकर चलते हैं। बूम बूम, बहुत बढ़िया। चलो, बहुत बढ़िया। इसके लिए भूत अंकल आप जोकर मामा को बजाओ, जोकर मामा को। हाँ चलो, जोकर मामा को बजाओ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। भूत अंकल के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। बहुत बहुत बढ़िया। चलो और देखते हैं। ओके, आप इसमें हो, बहुत बढ़िया। चलो आपको भी पानी में लेकर चलते हैं, आपके साथी लोग हैं उसमें। चलो, बूम बूम, बहुत बढ़िया। चलो, इसके लिए भी बहुत बढ़िया। शेर अंकल आप भी बजाओ, इसके लिए ये छोटा भीम को बजाओ, इस वाले के लिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मज़ा आ गया। ओके चलो और देखते हैं। हमारे पास एक लास्ट है। लास्ट का गाड़ी कौन सा है? ये फायर ट्रक। ओके चलो, आप तो फायर ट्रक हो, चलो आपको भी लेकर चलते हैं। चलो, बूम बूम बूम, बहुत बढ़िया। चलो भूत अंकल, इसके लिए आप बजा दो अपने कैट को। चलो, वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ओके बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। शेर अंकल और भूत अंकल के लिए